कई बार ऐसा फील होता है कि हर चीज हराम है। इस्लाम में हर चीज करने से मना किया गया है। एक बात समझ लीजिए, अल्लाह ने हमें सिर्फ उन चीजों से दूर रहने के लिए कहा है जो हमें नुकसान पहुंचा सकती हैं। अल्लाह हमसे बेइंतहा मोहब्बत करता है और वो नहीं चाहता कि हमें किसी भी चीज से कोई तकलीफ हो और हमारी रूह बेचैन रहे। अल्लाह की नाफरमानी करके कभी भी कोई इंसान सुकून नहीं पा सकता। टेम्पटेशन से दूर